हेलो सभी लोग, वेलकम बैक टू न्यू ब्लॉग। तो गाइस ये हमारे चाचू बैठे हुए हैं और चाचू कब के उदास हैं कि हमारा वाइट वाला बकरा चला गया है। यहाँ पर बंदा होता था, क्या कह सकते हैं, वो चला गया। ईद थी तो हमारे पास बस ये आखिरी बकरी बची है और ये बकरी का बच्चा देख सकते हैं आप, इतना प्यारा बकरी का बच्चा। ये मुझे लगता है वाइट वाला जैसा ही है, टूट भी खेलता है उससे। ये वाइट वाले की हरकतें इस तरह ही थी हैं। बकरी पट्टे का आ रही। और ये हमारी गली का हालात है, यहाँ पर इतना कचरा ही